Hello and welcome friends, I am your instructor Suraj Kumar Tiwari, and today we are going to learn about the basic concept of computer, just like what is computer, what are the characteristics of computer, and about number system also. So let's start this video. First of all, I want to tell you what is the definition of computer. See here the definition of computer about. Okay, so here is the definition of computer. See, here is the definition of computer. Computer is an electronic device that accepts data from user, performs some operation, give the desired output. Output means result. Okay, so this is the definition of computer, you have to know. Okay, what is the characteristics of computer? What are the characteristics of computer? First characteristics of computer is speed. Modern computer operates at very high speed. Computer can process millions of instructions in just a second. The speed of computer can be calculated in MB or GB. Okay, MB or GB is the unit of computer. And what is the basic unit of computer? What is the most smallest unit of computer? The most smallest unit of computer is a bit. So full name of bit is binary digit. So move on to the second point, and the second characteristic of computer is accuracy. Computer can process data accurately without showing any error and give the desired output or result to user. So this is the second characteristic of computer. And what is the third characteristic of computer? Versatility is the third characteristic of computer. And what is the meaning of versatility? Computer can handle variety of applications and jobs and can be used in various fields. Just like computer can be used in different areas such as hospital, research center, educational field, etc. So this is versatility. Okay, diligence ka matlab hota hai parishrami hona. So computer can perform a given set of functions endlessly without getting tired. Bina thake ye kaam karta rehta hai. Agar humse keh diya jaye ki aap 2 km daud karke jaiye aur aadhe ghante ke andar fir aa bhi jaiye to hame thakan ho jayegi. बट कंप्यूटर कभी थकता नहीं है. ठीक है, मैं आपको यह भी बता देना चाहता हूं कि जब शुरू में कंप्यूटर्स बने हुए थे तो उनमें मेमोरी नहीं लगी होती थी, तो कंप्यूटर को दिन रात 24 घंटे 12 महीने चालू रखा जाता था. क्यों चालू रखते थे हम? क्योंकि हम ये चाहते थे कि हमारा डेटा जिस पर हम काम कर रहे हैं वो इरेज ना हो जाए. अभी तो जब फ्लॉपी डिस्क का कॉन्सेप्ट आया तो उसमें हम थोड़ा सा स्टोरेज होता था तो हम उसको स्टोर कर सकते थे. तो जब पहले जब कंप्यूटर बने हुए थे तो उसमें कोई स्टोरेज यूनिट नहीं लगी होती थी, तो उसको हमेशा चालू रखना पड़ता था. तो कंप्यूटर कभी थकता नहीं है, ये बात याद रखिएगा. मूव ऑन टू द फिफ्थ पॉइंट. व्हाट इज द फिफ्थ पॉइंट? ऑटोमेशन. सो नो ह्यूमन इंटरवेंशन रिक्वायर्ड वंस द इंस्ट्रक्शन एंड डाटा आर गिवन. इफ आर टॉकिंग अबाउट माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल इज अ काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर एंड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एंड स्टैंडर्ड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. सो वंस द डाटा हैज बीन गिवन, अगर डाटा एक बार दे दिया गया तो फिर उसको खुद से हमें कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं. जैसे अगर कहीं लिख दिया जाए 4 + 5 तो हमें लाइन खींच करके उसको ऐड करने की जरूरत नहीं, कंप्यूटर वो खुद से आंसर दे देता है. एंड इसी कैरेक्टर को हम कहते हैं ऑटोमेशन. ओके, नाउ मूव ऑन टू द स्टोरेज कैपेसिटी. कंप्यूटर हैज टू काइंड ऑफ स्टोरेज. फर्स्ट इज नोन एज प्राइमरी स्टोरेज एंड सेकंड इज नोन एज सेकेंडरी स्टोरेज और मेमोरी. ओके, सो प्राइमरी स्टोरेज इज ऑल्सो नोन एज मेन मेमोरी और इंटरनल मेमोरी एंड सेकेंडरी स्टोरेज इज नोन एज ऑक्सिलरी मेमोरी और एक्सटर्नल मेमोरी. ओके, सो प्राइमरी मेमोरी कंसिस्ट ऑफ रैम एंड रोम एंड सेकेंडरी मेमोरी कंसिस्ट ऑफ फ्लॉपी डिस्क, हार्ड डिस्क, सी डी, डीवीडी, एस एस डी, पेनड्राइव, ईटीसी. ओके, सो टॉकिंग अबाउट प्राइमरी मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी हैज क्लासिफाइड इन टू 2 कैटेगरीज. फर्स्ट इज रैम एंड सेकेंड इज रोम एज आई सेड टू यू. देन वॉट इज the full form of RAM? Random access memory is the full form of RAM. RAM is a kind of temporary memory and ROM is a kind of permanent memory. Okay, so what is the full form of ROM? Auxiliary memory or external memory. Okay, so primary memory consists of RAM and ROM and secondary memory consists of floppy disk, hard disk, CD, DVD, SSD, pen drive, etc. Okay, so talking about primary memory, primary memory has classified into 2 categories. Reliability is the measurement of computer performance, which is measured against the sum
predetermined standard for operation without showing without any failure. Okay, so what is the limitation of computer? There are some kind of limitation in computer also. So what kind of limitation we are talking about? It is not possible to communicate with computers using normal conversational language, just like Hindi, English, Urdu, etc. These are normal conversational language, and it is not possible to communicate with computers using normal conversational language just like this. Okay, so this is the first limitation of computer. Computer can only know the machine language, which is 010101. So it is very difficult to learn. They possesses limited intelligence. They have very limited intelligence. For each step to be performed by computer, instructions are required. Means instructions are required on each step. They have extremely limited ability to learn by experience. Experience से ये नहीं सीख सकते, ठीक है? इनके पास बहुत ही limited ability होती है experience से learn करने की, तो ये भी चीज़ याद रखिएगा आप. और applications of computer. अब यहाँ पे computer के application की बात करते हैं, तो personal use है पहला. हम पर्सनल यूज जो भी कर लें, इन एजुकेशन, एजुकेशन में भी यूज होता है, साइंटिफिक रिसर्च, बिजनेस, मेडिसिन, कम्युनिकेशन, लॉ एंड ऑर्डर एंड बैंकिंग एंड इन एनिमेशन एंड ग्राफिक्स, ये सारी चीजें यूज होती हैं कंप्यूटर में, ठीक है? एजुकेशन में तो यूज होता ही है, साइंटिफिक रिसर्च में भी यूज होता है, बिजनेस में तो आजकल बहुत यूज होता है, हर जगह देखिए, ठीक है? मेडिसिन के फील्ड में तो बहुत बड़ा योगदान है, कंट्रीब्यूशन है इसका. कम्युनिकेशन, अब जैसे रेलवे टिकट है, तो रेलवे टिकट अगर आपको कहीं एक जगह से दूसरी जगह जाना है, या बस की टिकट भी आजकल बुक होती है, तो आपको एक से दूसरी जगह कम्युनिकेट करना है, जाना आना है, तो आप उससे बुकिंग कर सकते हो. कम्युनिकेशन का मतलब ये है. लॉ एंड ऑर्डर आ जाता है, तो लॉ एंड ऑर्डर में भी काफी इसका योगदान है. और बैंकिंग सेक्टर तो पूरा कंप्यूटर पे ही डिपेंड है, आप जानते ही हैं. और एनिमेशन और ग्राफिक्स, तो ये तो कंप्यूटर से ही रिलेटेड है. ग्राफिक्स का मतलब वीडियो और प्लस पिक्चर दोनों को मिलाकर के ग्राफिक्स बनता है, ठीक है? और एनिमेशन यानी हम चीजों को मूव कराते हैं, वो दैट इज कॉल्ड एनिमेशन. तो इसमें भी कंप्यूटर का काफी योगदान है. चलिए आगे बात कर लेते हैं. यहाँ पर देखिए नंबर सिस्टम की बात करेंगे हम. नंबर सिस्टम चार प्रकार के होते हैं, डेसिमल नंबर सिस्टम, बाइनरी नंबर सिस्टम, ऑक्टल नंबर सिस्टम और एट लास्ट हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम, ठीक है? तो ये सारे नंबर सिस्टम है. डेसिमल नंबर सिस्टम का जो बेस होता है वो 10 होता है. एंड व्हाट इज द बेस ऑफ बाइनरी नंबर सिस्टम? बाइनरी नंबर सिस्टम का जो बेस होता है वो 2 होता है. एंड व्हाट इज द बेस ऑफ ऑक्टल नंबर सिस्टम? 8 इज द बेस ऑफ ऑक्टल नंबर सिस्टम. व्हाट इज द बेस ऑफ हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम? हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम का जो बेस होता है वो 16 होता है. और आइए अब हम कन्वर्जन सीखेंगे, डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्ट करना. कैसे हम डेसिमल से बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे इसके बारे में हम जानेंगे. तो चलिए आइए सीखते हैं इसको कि हम कैसे इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है? चलिए स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले देखिए यहां लिखा हुआ है 55, ठीक है? ये डेसिमल में दिया हुआ है. कैसे पता कि डेसिमल में दिया हुआ है? यहां 10 लिखा हुआ है, यानी बेस क्या है इसका? देखिए यहां पे मैंने बताया डेसिमल का बेस जो है क्या होता है, डेसिमल का बेस होता है 10, ठीक है? तो इसी वजह से मैंने यहां 10 लिखा हुआ है. देख सकते हैं आप यहां पे मैंने लिखा है 10. आप इसको ध्यान से देखें, यहाँ पर 10 लिखा हुआ है, मैंने यहाँ 10 लिखा है. तो बेस क्या हुआ है, क्या है इसका? 10 है, ठीक है? और कन्वर्ट किसमें करता है? डेसिमल का बेस जो है क्या होता है, डेसिमल का बेस होता है 10, ठीक है? तो इसी वजह से मैंने यहाँ 10 लिखा हुआ है. देख सकते हैं आप यहाँ पे मैंने लिखा है 10. आप इसको ध्यान से देखें, यहाँ पर 10 लिखा हुआ है, मैंने यहाँ 10 लिखा है. तो बेस क्या हुआ है, क्या है इसका? 10 है, ठीक है? और कन्वर्ट किसमें करना है? 2 वाले बेस में. यानी 2 वाला बेस कौन सा है, आप एक बार और ध्यान लगा के समझिए, 2 वाला बेस कौन सा है? देखिए यहां पर 2 वाला बेस दिया हुआ है, मैंने लिखा है बाइनरी नंबर सिस्टम और इसका बेस क्या है, 2 है. सो वी हैव टू कन्वर्ट दिस डेसिमल नंबर सिस्टम इनटू बाइनरी नंबर. एक ऐसे बना लो आप, ठीक है? और यहां लिख लो 55, ठीक है? 55 को ही कन्वर्ट करना है. किसमें कन्वर्ट करना है? वी हैव टू कन्वर्ट 55 इनटू बाइनरी नंबर, ठीक है? तो कैसे कन्वर्ट होगा ये आइए दिखाता हूं. यहां इसको 2 से आप डिवाइड करोगे, ठीक है? जो 2 से डिवाइड करोगे तो यहां 2 2 = 4 हो जाएगा. अगर आपको नहीं निकालना आता तो आप डिवाइड करके अलग से भी निकाल सकते हो. और 1 रिमाइंडर है, 2 से बन जाए 14. यहाँ रिमाइंडर जो आएगा, जो शेष बचेगा उसको यहाँ लिख देंगे. यहाँ लिख दिया हमने और फिर इसको 2 से डिवाइड करते हैं. 2 1 जा 2, 2 3 3 जा 6 हो जाएगा, ठीक है? तो ये 3 जा 6 लिख दिया हमने और रिमाइंडर आ जाएगा 1. और फिर यहां से 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 6 जा 12 हो जाएगा. रिमाइंडर क्या आ जाएगा? रिमाइंडर आ जाएगा 1, ठीक है? यहाँ पे रिमाइंडर 1 लिख दिया हमने. अब यहाँ पे फिर इसको 2 से डिवाइड करते हैं, ठीक है? 2 3 जा 6, ठीक है? रिमाइंडर क्या आएगा? अभी तो कुछ भी नहीं बचा, तो कुछ भी नहीं बचा तो यहाँ 0 लिख देंगे, ठीक है? 0 लिख दिया हमने, ठीक है?
अब फिर इसको 2 से डिवाइड करते हैं, 2 1 2 एक ही बार जाएगा, 2 1 2 कर देंगे और रिमाइंडर क्या आएगा, 1 आएगा। अब आपको करना क्या है, यहां पर कट कर देना है, यहां पे कुछ भी नहीं लिखना नीचे, ठीक है, और ये जो 1 है इसको भेज देना है यहां पे, तो यहां पे भेजेंगे तो यहां पे खत्म हो जाएगा ये, और ये 1 यहां पे आ जाएगा। अब इसको उल्टा चलना है आपको, नीचे से कैलकुलेट करते हुए ऊपर की तरफ आपको जाना है, ठीक है। आइए करते हैं इसको, यहां लिखिए आप 1 फिर 1 फिर 0 फिर 1 1 और 1, ये देखिए आपका आंसर यही आएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। अगर कोई कंफ्यूजन हो तो आप पूछ सकते हैं हमसे, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूं, थोड़ा चीज को हम बहुत ही आसानी के साथ एक और तरीके से कर सकते हैं, वो तरीका मैं आपको बताता हूं कैसे इसको करना है, ठीक है। चलिए ये करते हैं इसको, ये 55 है, 55 लिखा हुआ है, आपको 2 के मल्टीपल्स आने चाहिए, 2 के मल्टीपल्स अगर आपको आते हैं तो आपके लिए काम बहुत आसान हो जाएगा। कैसे आसान हो जाएगा आइए देखते हैं। ये देखिए यहां पर हमको 1 से स्टार्ट करना है, चलिए 1 से स्टार्ट करते हैं, पहले 1 आ गया, ठीक है। अब क्या करना है, अब थोड़ा गैप छोड़ दीजिए, अब यहां पे 2 आ जाएगा, ठीक है, तो 1 का डबल हो गया 2, 2 का डबल कितना होगा 4 हो जाएगा, 4 का डबल कितना होगा 8 हो जाएगा, तो यहां 8 भी लिख दिया हमने, 8 का डबल कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा, 16 का डबल कितना होगा 32 हो जाएगा, ठीक है, तो ये लिख दिया हमने 32, और 32 का डबल कितना होगा 64 हो जाएगा, ठीक है। तो अभी 64 तो करना नहीं क्योंकि हम को इसके अंदर ही रहना है, यहां तक पहुंच जाए या इसके अंदर ही रहे 55 के, तो हमको अब ऐड करना है, तो आप सीधा सीधा ऐड करें, जैसे यहां मैंने दिया हुआ है 32, ठीक है, तो 32 में 16 ऐड करेंगे तो क्या आएगा, आप ऐड करिए 48, और 48 में क्या ऐड करूं, अब देखिए हमने क्या क्या लिया है, जिसको जिसको ले रहा हूं मैं, देखिए ये हमारा जो है कैलकुलेशन करने का तरीका है, जिसको जिसको ले रहा हूं, यहां से शुरू किया मैंने, 32 ले लिया हमने, 16 भी लिया है, इन दोनों के नीचे 1 लिखा, जिसको जिसको लेंगे उसके नीचे 1 लिख दीजिए, ठीक है, और जिसको नहीं ले रहे हैं उसके नीचे आप 0 लिखेंगे। तो अभी इन दोनों को हमने ऐड किया तो कितना आ गया 48 आ गया, हमें कितने की रिक्वायरमेंट है 7 की और रिक्वायरमेंट है, यहां तो 8 है तो इसको तो लेंगे नहीं, तो इसके नीचे आप 0 लिख दीजिए पहले ही, ठीक है, 0 लिख दिया आपने। 4 ले सकते हैं क्या, अगर हम 4 लेंगे तो कितना हो जाएगा 52 हो जाएगा, 4 ले लेते हैं, ठीक है, 52 हो गया, ठीक है। अब 2 और ले लेते हैं तो इसके नीचे भी 1, जिसको जिसको लेंगे उसके नीचे 1 हो जाएगा, अब यहां 1 है तो इसको भी ले लीजिए आप, ठीक है। अब देखिए जो आपने काम किया था यहां पर वही काम आपको करना है, अब इधर से आपको चलते हुए आना है, ये देखिए, और यहां तक आ जाना है, ठीक है। तो आंसर मैं लिख रहा हूं 1 1 0 1 1 1, ये आपका आंसर आ गया, आप देख सकते हैं इसको, और यहां बेस लगा दीजिए 2, दोनों आंसर सेम है, आप देख लीजिए, आपको जो भी तरीका आसान लगता हो वो तरीका आप यूज कर सकते हैं। चलिए इतना तो हमने कन्वर्ट कर लिया 1 1 0 और 1 1, अब हम एक काम करते हैं, कन्वर्ट, सी हियर, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू टेक फ्रॉम द वेरी राइट साइड, ओके, राइट साइड से आपको लेना है, तो 1 लिखा हुआ है राइट साइड में, तो यहां लिखिए 1 × 2 to the power 0, देखिए किसी भी नंबर पे 0 का पावर जो होता है वो 1 होता है, ठीक है, तो 2 to the power 0 लिखिए या 100 to the power 0 लिखिए, उसका मतलब तो 1 हो जाएगा, 1 में 1 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 1 हो जाएगा, तो यहां 1 लिख दिया हमने, ठीक है। अब यहां आते हैं सेकेंड वाले पे, पावर बढ़ता जाएगा, अभी 0 पावर था, अब 2 to the power 1 हो जाएगा, ठीक है, समझिएगा बात को, यहां 1 हो जाएगा, तो जब 1 हो जाएगा तो यहां हो जाएगा 2, आंसर में क्या आएगा 2 आएगा, ठीक है। अब फिर इसको ले लेते हैं, अब 1 × 2 to the power 2, ठीक है, तो यहां हो जाएगा 4, ठीक है। और फिर यहां पर आते हैं 0 × 2 to the power कितना होगा, यहां पे 2 पावर था, अब 3 हो जाएगा, तो यहां पे 3 कर लीजिए आप, हालांकि इसका आंसर तो 0 ही आएगा,
तो ये 0 हो जाएगा, 2 टू द पावर 3 मींस 8, और 8 में 0 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 0 हो जाएगा ये, ठीक है। अब यहां पर आते हैं, ठीक है, 1 इनटू, अब 2 टू द पावर कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, ठीक है, यहां लिखा हमने 4। तो यहां पे 2 टू द पावर 4 का मतलब क्या हुआ, 16, जाहिर सी बात है, यहां लिखा हमने 16, और एट लास्ट ये लास्ट वाला 1 जो बच गया है उसको भी ले लेते हैं यहां से, ठीक है। तो 1 इनटू 2 टू द पावर 5, ठीक है, यहां 5 कर लेते हैं, जैसे ही 5 करेंगे तो ये हो जाएगा 32, क्या आएगा 32, तो अभी हमको 32, 16, 4, 2 और 1 ऐड करना है, ठीक है। तो इसको जैसे आप ऐड करेंगे, सबसे पहले 32 ऐड करें, 32 में कितना ऐड करना है, 32 में ऐड करना है 16, और 16 में ऐड करना है आपको 4, और 4 में ऐड करना है 2, और 2 में ऐड करना है 1। तो आप जैसे ही इसको ऐड करेंगे तो आंसर आएगा कितना, 55, लीजिए कन्वर्ट हो गया। इस तरीके से आपको कन्वर्ट करना है, ये बात याद रखिएगा। इस पर आधारित मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दूंगा, जब अभी हम क्लास स्टार्ट करेंगे तो इस पर इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दूंगा। तो दो चीजें हम सीख चुके हैं, बाइनरी टू डेसिमल और डेसिमल टू बाइनरी। अब हमें एक चीज और इसमें समझनी है कि माइनस वाला कैसे करेंगे, तो वो तो बहुत बात की बात है, वो आपको मैं बताऊंगा, लेकिन वो काफी बात की बात है कि यहां अगर माइनस 55 हो तो इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, या पॉइंट 55 हो तो इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, पॉइंट 55 हो तो इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, ये सारी चीजें मैं बाद में बताऊंगा आपको। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, और अभी क्रॉस क्वेश्चंस होंगे जब मैं क्लास स्टार्ट करता हूं, तो ठीक है, तब तक इस वीडियो को आप देखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।